यहाँ हम बात करते हैं आयुर्वेद योग की। किस प्रकार से अपने आहार विहार को ठीक संतुलित कर रोग मुक्त रहा जाए, सुखमय जीवन जिया जाए। मैं डॉक्टर मनमोहन लखेड़ा आज बात करूँगा कफ की खांसी का। इसके कारण क्या है? भारी अभिसंधि जो पचने में देर करे, वह मीठे पदार्थों का सेवन करना, मेहनत परिश्रम न करना, दिन में सोना आदि। इसके लक्षण क्या है? कफ खांसी के कफ के कारण होने वाली खांसी में बहुत कफ निकलता है। इसमें जरा सा भी खांसने से कफ बलगम आसानी से निकल जाता है। कफ खांसी के लक्षणों में गले मुंह में कफ का बार बार भर जाना, सिर में भारीपन, दर्द होना, शरीर में भारीपन, आलस्य होना, मुंह का स्वाद खराब होना, उबकाई आना, मुंह से पानी एवं थूक गिरना पर अन्न भोजन बाहर नहीं आना, भोजन में रुचि व भूख की कमी के कारण ही गले में खराश व खुजली और खांसने पर बार बार गंदा व मीठा कफ का निकलना, खांसी में पीलापन एवं सफ़ेद गाढ़ा कफ निकलना, शरीर का भारी होना, नींद या ऊंघ का आना, चक्कर आना आदि। चिकित्सा: कफ की खांसी में अगर छाती भारी हो, मुंह में कफ भर भर कर आता हो तो पहले नमक के पानी में उल्टी करवाकर कफ को निकाल देना चाहिए। अगर कफ कच्चा हो तो 2-3 दिन लंघन कराना चाहिए। कफ वाली खांसी में चरपरे कड़वे पदार्थों का सेवन करना चाहिए। कफ वाली खांसी के लिए भी आयुर्वेद में हजारों दिव्य जड़ी बूटियों के योग शास्त्रों में भरे पड़े हैं। उनमें से कुछ पुष्कर मूल, कायफर, भारंगी, सौंठ एवं छोटी कटेरी, इनको समान मात्रा में मिलाकर 20 ग्राम पाउडर लेकर 400 ग्राम पानी में उबालकर 200 ml पानी शेष रहने पर पीना चाहिए। स्वाद के अनुसार इसमें गुड़ या मिश्री मिला सकते हैं। यहाँ कफ की खांसी, श्वास और हृदय की जकड़न को ठीक करता है। अदरक का रस 15 से 20 ml निकालकर उसमें 10 से 5 ग्राम शहद मिलाकर सुबह शाम पीने से कफ की खांसी, श्वास, जुखाम और कफ का नाश होता है। अगर इसमें 2-3 दिन में लाभ न हो तो 1 ग्राम नमक भी मिलाकर पीना चाहिए। शरीर में दवा गर्मी करे तो बंद कर देना चाहिए। कायफल, देवदारू, खस, नागरमोथा, काकड़सिंगी, पित्त पापड़ा, सौंठ, बच, धनिया, भारंगी एवं हरड़, इनको समान मात्रा में लेकर इनका क्वाथ बनाकर पीने से कफ की खांसी एवं उसके साथ जो उपद्रव होते हैं वहाँ सब ठीक हो जाता है। कटेरी का रस 10 ग्राम, अड़ूसा का रस 10 ग्राम और शहद 6 ग्राम, तीनों को मिलाकर पीने से वात, पित्त, कफ की खांसी ठीक हो जाती है। इन दिव्य जड़ी बूटियों के सेवन करने से यह खांसी को तो जड़ से ठीक करता ही है, शरीर की प्रतिरोधक क्षमता, जीवनी शक्ति को भी बढ़ाता है, जिससे खांसी के साथ अन्य रोग भी नहीं होते।